इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि IMO पर अगर हम किसी को कॉल या वीडियो कॉल करते हैं तो उसमें आवाज़ नहीं आ रही है तो हमें यहाँ पर क्या करना चाहिए। अगर हमारी आवाज़ ना आए IMO पर वीडियो कॉल करते टाइम या फिर कॉल करते टाइम, तो ध्यान से देखिएगा आपको क्या क्या करना है। ठीक है, देखिए इस प्रोसेस में सबसे पहले हम IMO की साउंड सेटिंग्स देखेंगे कि IMO में साउंड सेटिंग्स कहाँ पर होती है, जिससे कि अगर हमें आवाज़ ना आए, ठीक है, तो हम कुछ सेटिंग्स उसमें कर सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हमें प्रोफाइल में जाना पड़ेगा। यहाँ पर प्रोफाइल में हम चलते हैं, उसके बाद हमें यहाँ पर मिलेगी सेटिंग्स में भी चलते हैं यहाँ पर, और यहाँ पर हमें मिलता है नोटिफिकेशंस में कई साउंड की सेटिंग्स रहती हैं। जैसे कि यहाँ पर क्लिक करते हैं हम, तो यहाँ पर जैसे कि कॉल्स वगैरह के, कम्युनिकेशंस वगैरह की सब चीज़ यहाँ पर नॉर्मल रहनी चाहिए। यहाँ पर कोई भी सेटिंग्स आपको इस तरीके से अलग नहीं होनी चाहिए। ठीक है, सबसे पहले आपको ये करना है। ठीक है, अगर ये सब चीज़ आपकी ठीक है, नॉर्मल है, तो फिर आप एक काम और करिए कि यहाँ से बैक ला दीजिए और फिर जाइए अपने IMO की परमिशन पर। IMO की परमिशन पे जाने के लिए आपको यहाँ पर या तो IMO को होल्ड प्रेस करना पड़ेगा या फ़ोन की सेटिंग्स में चले जाइए अपनी। ठीक है, और उसके बाद यहाँ पर आ जाएंगे आप, नीचे जाइए, यहाँ पर दिखाई देगा आपको ऐप्स में जाइए। ऐप्स में जाने के बाद यहाँ पर आपको दिखाई देगा IMO। ठीक है, IMO आपको नीचे यहीं पर दिखाई दे जाएगा। यहाँ पर इसकी परमिशन मिलती हैं। परमिशन माइक्रोफोन की ज़रूर से अलाउ रहनी चाहिए, ये इम्पोर्टेंट है। यहाँ पर जैसे कि सारी परमिशन अलाउ है, आप भी इसी तरीके से कर दीजिएगा। यहाँ पर एक करके माइक्रोफोन की ज़रूर करिएगा, लेकिन ठीक है, ये चीज़ आप करके रखिएगा। अब कुछ लोग मिस्टेक ये भी करते हैं, जैसे कि लाइक आपने ब्लूटूथ वगैरह लगा रखी है अपने इससे, तो ब्लूटूथ में ही आवाज़ जाएगी। ठीक है, और ब्लूटूथ अगर नहीं लगा रखी है तो चेक करिएगा वो प्रॉपर काम कर रहे हैं नहीं। कुछ लोग लगाए रखते हैं, ऐसा नहीं कि नहीं लगाते, और वॉल्यूम भी डाउन करके रखते हैं। तो IMO की कॉलिंग लगाएं जब आप, इस तरीके के 4 वॉल्यूम रहते हैं, चारों को आप पूरा कर दीजिएगा इस तरीके से, जिससे कि आपको साउंड वगैरह, म्यूज़िक वगैरह जो भी सब चीज़ है उसकी प्रॉपर आए, जिससे कि आपको कोई दिक्कत ना आए। ठीक है, उसके बाद अगर फिर भी ये प्रॉब्लम आती है तो फिर आप जो है अपने प्ले स्टोर पर जाइए और IMO को अपडेट कर लीजिए। ठीक है, ऐसा भी होता है कि IMO में अपडेट नहीं हो रहा होता है, तब भी ये दिक्कत आ जाती है, तो अपडेट करके रखिए, तो हो सकता है कि आपकी प्रॉब्लम यहाँ पर सोल्व हो जाए। तो ये छोटा सा ये प्रोसेस बस इसका रहता है। अगर यहाँ पर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा।